ये है सबसे तेज पानी गर्म करने वाला इलेक्ट्रिक केटली और ये है हमारी देसी चाय वाला सस्पेन। मतलब ये बिजली से सेकंडों में उबाल लाने वाली है और ये वाला गैस पे धीरे धीरे उबाल आएगा। मतलब ऐसा हमको लग रहा है। इन दोनों में से 1 मिनट में कौन जल्दी पानी गर्म करेगा। दोनों में 1-1 गिलास पानी डाल दिया। लेवल दोनों का फुल पावर और टाइमर स्टार्ट। ओहो, सस्पेन धीरे धीरे भाप उठाने लगा, लेकिन ये केटली तो अंदर से आवाज निकाल रही है। ऐसा लग रहा है जैसे रॉकेट लॉन्च होने वाला हो। 30 सेकंड हो चुका है, अब तो टक्कर बराबर का लग रहा है। बस कुछ ही सेकंड बचा है। 3, 2, 1 स्टॉप। सबसे पहले सस्पेन वाला चेक करते हैं। ऊपर से भाप निकल रहा है। हाथ पास ले गए। ओह गर्म है, पर अभी भी संभाला जा सकता है। अब बारी है इलेक्ट्रिक केटली की। ये तो हाथ पास ले जाता ही डर लग रहा है। पानी इतना गर्म है जैसे अभी अभी चाय बनकर निकली हो। मतलब साफ 1 मिनट में ज्यादा गर्म इलेक्ट्रिक केटली नहीं किया।